अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल शानदार जायका विद अलीशा। आज मैं बनाऊंगी मुंबई स्पेशल स्ट्रीट फूड का मशहूर जो है वो वड़ा पाव। इसके लिए जो मुझे चीज़ें दरकार थी उसकी जो मैंने तैयारी कर ली है पहले ही। इसके कुछ स्टेप्स हैं, सॉस चटनी वगैरह तैयार होती हैं, तो इसके लिए मैंने तैयारी कर ली है। इसकी जो जो चीज़ें चाहिए थी आप देख सकते हैं। चलिए आइए शुरू करते हैं। वड़े बनाने के लिए मैंने पैन में हल्का सा घी शामिल किया है, इसमें कड़ी पत्ते शामिल कर दिए और कुछ स्पाइसेस शामिल किए, कैप्शन में मिल जाएंगे। इनको हल्की आंच पे रोस्ट करूँगी, आंच तेज़ नहीं करूँगी, ये जल जाएंगे। इसके बाद इसमें नमक शामिल कर दिए और कुछ मज़ीद स्पाइसेस शामिल कर दिए इसमें। और आंच इस पॉइंट पे बिल्कुल स्लो रखूँगी ताकि जो स्पाइसेस ऐड कर रही हूँ वो जल ना जाए बहुत जल्दी, क्योंकि ये रोस्ट हो जाते हैं। इनको हल्का सा भूनने के बाद मैं इसमें जो है वो आलू जो बॉईल करके मैंने रख लिए थे पहले, उनको शामिल करूँगी, साथ साथ मैश करती जाऊँगी। ये इस तरह इजीली मैश हो जाएंगे। एकदम से सारे डालकर मैश करूँगी तो वो सही से मैश नहीं होंगे। ये वड़े की रेसिपी है जो हम बनाएंगे। इसी तरह हम तमाम जो है वो आलूओं को अच्छे से मैश करके मैशर की मदद से निकाल लेंगे मैशर को, और इसको जो है हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो मसाले हैं वो अच्छी तरह मिक्स हो जाएं। पूरे मसाले में जो वो एक तरह का फ्लेवर आ जाए, इसलिए मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लिया मसाले को। ये अब तैयार है। इसके ऊपर जो है हरा धनिया शामिल करूँगी और इसको भी हल्का सा मिक्स करूँगी। उसके बाद लेमन जूस शामिल कर दूँगी। तकरीबन हाफ़ लेमन जूस शामिल किया है मैंने, हाफ़ कट करके, तो इससे टेस्ट बहुत मज़े का खट्टा सा हल्का सा आएगा। इसके बाद इसकी मैं स्पेशल जो चटनी तैयार करूँगी उसके लिए मैंने पुदीना लिया है, धनिया लिया है, इसमें को ब्लेंडर जार में शामिल करूँगी, और लहसुन अदरक हरी मिर्चें, लीमू का वो इमली का पल्प और नमक शामिल कर दिया है, और चीनी भी शामिल करेंगे। इससे जो है ये चटनी का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। ज़ीरा शामिल किया मैंने इसमें, और आइस क्यूब शामिल करके मैं इसको चलाऊँगी। इससे जो आइस क्यूब शामिल करने से ये कलर जो है इसका ग्रीन रहेगा, इस ब्लैक नहीं होगी। ये आप इसको रख सकते हैं कुछ दिन के लिए। रेस्टोरेंट वाले भी जो है वो आइस क्यूब डालकर जो है वो चटनी बनाते हैं, उससे ये इसका कलर जो है बेहतरीन रहता है, ग्रीन कलर का। इसको मैं अच्छे से ये देख सकते हैं कितना खूबसूरत सा जो चटनी का जो कलर आया है। ये चटनी आपकी अच्छी बनी होगी, आपको मज़ा आ जाएगा खाने में। चटपटी सी बनाई है मैंने। इसके बाद मैं वड़ों की शेप दे लूँगी। मुझे थोड़े से मैंने बड़े बनाए हैं क्योंकि ये अच्छा फ्लेवर, आप इसको चाहे तो टिक्की की शेप में भी बना सकती हैं। मैंने राउंड शेप में बनाया है। इसके बाद इसका जो है वो बेसन का बैटर मैं तैयार कर लूँगी। उसके लिए मैंने बेसन लिया है, उसमें कुछ स्पाइसेस ऐड किए हैं, ज़्यादा स्पाइसेस नहीं है, और इसको मैं चिल्ड वाटर के साथ जो है मिक्स करूँगी ताकि ये जो कोटिंग है ये क्रिस्पी हो, और हमने इसमें से कुछ बूंदी भी बनानी हो वो भी क्रिस्पी बनेगी। तो इसलिए मैंने चिल्ड वाटर बर्फ़ शामिल की थी, वो शामिल उससे ये मिक्सचर बना रही हूँ। इधर मैंने घी गरम होने रख दिया ताकि ये जब बन जाए तो हम इसको फटाफट इसका जो काम स्टार्ट करें। इसको आप थिकनेस चेक कर लीजिएगा, इस तरह की थिकनेस होनी चाहिए। इसको अभी घी हमारा गरम नहीं हुआ, जब ये ज़्यादा गरम हो जाएगा तब आप शामिल कर दीजिएगा। तो मैं इसको आहिस्ता आहिस्ता जो है वो शामिल कर रही हूँ। बूंदी बनानी है हमने। ये देखिए हमारे ये अच्छी सी जो है वो फ्राई हो रहे हैं। अब इसकी कोई पर्टिकुलर शेप होना ज़रूरी नहीं है, आप हाथ में डाल के जैसे मर्ज़ी बना सकते हैं इसको। हमें कुछ जो है वो रखनी है इसके ऊपर शामिल करने के लिए, और कुछ हमने जो है इसका वड़ा पाव का मसाला तैयार करना है, तो इसलिए कोई मसला नहीं है, आप जैसी चाहे शेप बना सकते हैं।
मैंने थोड़ी सी और बनाई थी, उनको निकाल लिया है। लहसुन की कलियां मैंने के छिलके नहीं उतारे हैं, ऐसे ही छन्नी में लेकर इसको मैं फ्राई कर लूँगी। हल्का सा रोस्ट करने के बाद इनको निकाल लूँगी अच्छे से। ये देसी लहसुन है, दूसरा लहसुन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका फ्लेवर जो है ज़्यादा अच्छा होता है। इसको निकाल लेंगे हम और हम इसी घी को यूज़ करेंगे। इसके बाद मैंने जो बूंदी बनाई थी उसको जो है वो मसाले वाली डब्बी में शामिल किया। उसके बाद इसमें जो है वो लहसुन शामिल कर दिया और लाल मिर्च शामिल कर दूंगी। नमक वगैरह मैंने शामिल नहीं किया क्योंकि वो बूंदी में ऑलरेडी है, ज़्यादा हो जाएगा। चीनी शामिल की है मैंने तकरीबन 1 टेबल स्पून, और इसको मैं मिक्स कर लूँगी। अब देख सकते हैं ये हमारा मसाला जो है वो तैयार हो चुका है। चीनी शामिल करने का मकसद ये था कि जो ये मसाला है वो एक तीखा और मीठा तैयार हो, इससे जो फ्लेवर और ज़्यादा बढ़ जाता है। अगर आप नहीं करना चाहते, तीखा ज़्यादा पसंद है तो आपकी चॉइस है, लेकिन खट्टा मीठा अच्छा लगता है। इसके बाद मैंने हरी मिर्चों को जो है कट लगा लिया था। कट लगा के कीजिएगा, नहीं तो ये घी है वो उछलेगा, आप पे पड़ सकता है, आप जल सकती हैं। तो मैं कट लगा के इन मिर्चों को जो है वो फ्राई कर लिया। अब इनको निकाल लूँगी। ये हमारे जो है वो लवाजमात तैयार हो चुके हैं। अब हम मेन चीज़ जो है वो वड़े जो हैं उनको फ्राई करते हैं। इसके लिए हम जो है वो वड़ों को बेसन में कोट करके घी में शामिल करते जाएंगे और उनको अच्छी तरह चारों तरफ से गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। मानसून का मौसम चल रहा है, तो शाम की चाय के साथ ऐसी चीज़ें जो है चटपटी सी स्नैक्स जो अच्छे लगते हैं चाय के साथ, या फिर वैसे ही मौसम इंजॉय करने के लिए मज़ा आ जाता है। बारिश शुरू हो, मौसम ही होता है, अभी बादल आए होते हैं, तो वैसे ही पकौड़ों का दिल कर आता है हमारा। तो बेस्ट है ये, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए गोल्डन हो चुके हैं। अब मैंने इनको निकाल लिया है। अभी जो अगले जो पड़े हैं उनको भी ऐसे ही कोट करके अच्छे से बेसन में और इनको फ्राई कर लूँगी। तो इसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। एक बार ज़रूर अपने बच्चों को बना के खिलाएं, इंशाल्लाह वो बार बार आपको कहेंगे कि बना के दें। बहुत टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। आप कम बजट में सबको खुश कर सकते हैं, मज़ा आ जाएगा सबको। कम बजट वाली कोशिश करती हूँ रेसिपी लेकर आऊँ ताकि आपकी पूरी फैमिली इंजॉय करे। आज के दौर में बजट में रहते हुए खर्चे वगैरह इस तरह के करना बहुत मुश्किल है, तो बाहर से तो बंदा नहीं कर सकता है, लेकिन हाँ घर में आप इस तरह की चीज़ें बनाएंगी कम बजट वाली तो आप इंजॉय कर सकती हैं। और जायका भी जो है घर में जो आप बनाती हैं आपको पता होता है, और उसका जायका भी आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकती हैं। टेस्ट, उसका टेक्सचर जो है जैसा आपको पसंद हो। उसके बाद मैंने वड़े के ब्रेड जो होते हैं वो स्क्वायर शेप के होते हैं, लेकिन मुझे ये मिनी बर्गर ब्रेड मिले थे, मैंने यही ले लिए थे। कोई मसला नहीं है, ये इधर तो क्योंकि आम नहीं मिलते हैं पाकिस्तान में, तो इसलिए मैंने मिनी बर्गर ब्रेड जो है उसके ले लिए हैं। इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा, इंशाल्लाह लाजवाब बनेंगे। इसके बाद हम इसको सैम्बल करते हैं। दोनों जो है ब्रेड के पीसीज के ऊपर ये जो हमने मज़ेदार किस्म की ग्रीन चटनी बनाई थी वो अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। आप कुछ बच्चे खा रहे हैं तो कोशिश करें ये चटनी कम लगाएं, स्पाइसी होती है, तो अगर आपने खुद इंजॉय करना है तो अच्छे से लगा लें। इसके बाद वड़ा पाव का जो मसाला हमने बनाया था वो शामिल किया, वड़ा रखा है, ऊपर से बूंदी ऐड की है, क्रिस्पी बहुत अच्छी लगती है, भरकर ऐड कर दीजिएगा। और इस दूसरा ब्रेड स्लाइसेस रख देंगे, और जब आपने खाना हो इसको मिर्च के साथ
जो है इंजॉय करें। बच्चों को वही बात है, अगर बच्चों को देना है तो ये मिर्च से अवॉइड करें। तो लेकिन ये इसके साथ इसका टेस्ट जो है वो और ज़्यादा बढ़ जाता है, कहते हैं ना चस आ जाती है। ये देखिए हमारे मज़ेदार किस्म के जो है वो बजट फ्रेंडली वड़ा पाव बनकर तैयार है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।